दोस्तों आज आप लोग मिलिए इन भाई साहब से जो चॉकलेट सी दुनिया की कोई भी चीज को बना देता है। लेकिन आज इन भाई साहब को एक लड़की चैलेंज कर देती है और बोलती है कि तुम्हारे अंदर रियल टैलेंट है तो तुम चॉकलेट से एक हाउस बनाकर दिखाओ, लेकिन वो दिखने में बिल्कुल रियल लगना चाहिए। जिसके बाद ये भाई साहब लड़की की बात सुनकर गुस्से से लाल हो जाता है और चॉकलेट से हाउस बनाना स्टार्ट कर देता है। तो जब तक ये भाई साहब चॉकलेट से हाउस बना रहे, अगर आपको चॉकलेट खाना पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपको केक खाना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आप लोग अपना प्यारा नाम कॉमेंट कर देना। तो लास्ट में ये भाई साहब कुछ ऐसा बना देते हैं जिसे देखने के बाद आप लोग भी चौंक जाओगे। तो आप लोग देख सकते हो कि चॉकलेट से हाउस बनाकर लड़की को इम्प्रेस कर देता है।